फ्रेंड्स, वेलकम टू सुकरन ब्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं तो आज कुछ ज़्यादा ही सुपर एक्साइटेड अच्छी हूँ क्योंकि आज मैं जा रही हूँ कहीं, जैसे मैंने आपको कल के ब्लॉग में बताया ही था। तो मैं बस निकलने लगी हूँ थोड़ी देर में, तो मेरे साथ ट्रैवल ब्लॉग आप भी इंजॉय कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं, निकलते हैं अपने सफ़र पे। निकल चुके हैं घर से जाने के लिए। पैकिंग हो गई है हमारी ऑलरेडी डन। गाड़ी में भी सब कुछ लोड कर दिया मैंने सामान। ब्रीफ केस है, लैपटॉप का बैग है, यही सब है। तो चलते हैं, करते हैं अपने सफर की शुरुआत। ये मुझे जाएंगे लुधियाने तक छोड़ने के लिए, तो आगे का ट्रैवल जो है वो मैं अकेले करूंगी। तो चलिए निकलते हैं, देखते हैं सफर कैसा जाता है कैसा नहीं। मौसम, मॉर्निंग में बारिश हुई थी लेकिन गर्मी, अब तो धूप आ गई है। ओहो, बहुत गर्मी लग रही है, बहुत ज्यादा। ये है कि चलो गाड़ी में है तो थोड़ा सुकून मिल जाता है, लेकिन बाहर तो उतनी ओवर हीट है, ओवर हीट, बहुत ज्यादा गर्मी है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो डलवा लेते हैं डीजल, क्योंकि डीजल के बिना तो गाड़ी तो चलनी ही नहीं है। तो डलवाते हैं पहले डीजल। तो चलिए फिर पहुंच गए हैं यहाँ पे फिर डीजल डलवाने के लिए, और यहाँ पे हवा भी भरवा लेंगे टायरों में, वो भी कम है। चलिए डलवाते हैं डीजल। अब टाइम है अब टायरों में हवा डलवाने का, वो भी साथों साथ डलवा लेते हैं, नहीं तो आगे कहीं दिक्कत ना हो जाए। तो चलिए यहीं से डलवा लेते हैं अब हवा भी। बहुत टाइम से ना ये वाइपर ख़राब हो रहे थे गाड़ी के, तो अब ये भी चेंज करवा लेते हैं हाथों हाथ, क्योंकि कहीं बारिश ना हो जाए तो वाइपर तो सही होने ही चाहिए, ताकि जो हमारा शीशा वो बिल्कुल क्लीन हो जाए। तो हमने ये भी करवा लिया अब चेंज यहाँ से। तो हो चुकी है हमारे सफ़र की शुरुआत। डीजल हम डलवा चुके हैं। चलिए चलते हैं सफ़र पे। यहाँ पे बहुत ट्रैफिक, फंसे पड़े हैं, जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता। सिग्नल हो गया था। अभी भी हमें टाइम लग जाएगा, ऑलमोस्ट 1 घंटा। हो चुका है बहुत अच्छा मौसम, बहुत अच्छा लग रहा है। अभी तो हम लुधियाना एंटर हुए नहीं हैं, अभी आउटस्कर्ट्स पे ही हैं, लेकिन ये है कि वेदर बहुत अच्छा लग रहा है। हो सकता है बारिश हो जाए, बारिश हो जाए तो सोने पे सुहागा, मज़ा आ जाएगा। बारिश भी इंजॉय कर लेंगे थोड़ी सफ़र के साथ। आइए आपको भी दिखाते हैं वेदर कैसे है। सफ़र के दौरान लग चुकी है मुझे भूख, क्योंकि मॉर्निंग में मैंने एक ही रोटी खाई थी, तो अब बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। ट्रैवलिंग में तो वैसे भी भूख बहुत लगती है, फ्री तो बैठ ही नहीं सकते, मुंह तो चलना ही चाहिए कुछ ना कुछ। तो सोच रही हूँ रोटी मैं पैक करके लेके आई हूँ, बाकी देखते हैं अगर ठंडे में कुछ मिल जाएगा तो वो ले लेंगे साथ में। बाकी चलो देखते हैं कहाँ रुकते हैं। बस कोई भी डेस्टिनेशन अब आती है रुकने के लिए तो हम वहाँ रुकेंगे। दोराहा हम पहुँच चुके हैं इस वक्त। लुधियाना पहुँचने में अभी भी है टाइम, ऑलमोस्ट 22 किलोमीटर है यहाँ से भी लुधियाना। तो देखते हैं कहाँ पे जाते हैं, कहाँ पे बैठते हैं, बताते हैं फिर आपको। गाड़ी बिल्कुल पानी के अंदर जा चुकी है ना? पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पे हम आए हैं MQ ढाबा में, MQ महाराजा क्वीन ढाबा। ये दोराहा में है, तो इस वक्त हम यहीं पे आए हैं। देखिए MQ ढाबा।
बहुत सारे ये कैफ़े एंड रेस्टोरेंट, बहुत सारे फूड कोर्ट्स हैं यहाँ पे। साउथ इंडियन डिशेस वगैरह सब कुछ मिल जाता है। देखते हैं, हम यहाँ पहले भी बहुत बार रुके हैं। चले देखते हैं हमें यहाँ पे क्या मिलता है क्या नहीं मिलता। तो ये रहा हमारा तंदूरी स्नैक्स वगैरह, सारे फूड कोर्ट्स हैं। चलिए लेट्स सी हम क्या लेते हैं यहाँ पे। ओके फाइन। और फिर भूख लगी है? भूख तो मुझे बहुत ज़्यादा लगी है। बताया तो कि मैंने मॉर्निंग में सिर्फ एक ही रोटी खाई है। रोटी कितने तेरी? तो मैंने आलू हाँ, बाकी भी दिखा की होया की नहीं होया रोटी नाल। कुछ नहीं हुआ, बस जो एक्सेस ऑयल था वो निकल चुका है मेरी सब्ज़ी से बाहर। ये तो मोए मोए हो गया है मेरा। चलिए कोई नहीं, वैसे मैंने प्लेट मंगवा दी है, रख दिया इस पर। चाय आती है तो फिर खाते हैं। आप भी बताइए आप क्या खा रहे हैं? आप भी अपना भी बताओ। आप क्या? मैं लस्सी पीने लग गया। लस्सी पीने लग गया? मैंने थोड़ी सी चाय ले ली क्योंकि मुझे आगे भी ट्रैवल करना है, तो मुझे कि चलो थोड़ी सी चाय पी लें ताकि जो मूड है वो रिफ्रेशिंग रहेगा। बाकी देखते हैं सफ़र कैसा जाएगा, कुछ पता नहीं। अभी आगे हमें ट्रेन पकड़नी है 4:30 तक है हमारी ट्रेन। हमारे पास अभी फिलहाल बहुत टाइम है, तो चलिए देखते हैं। तो आ गई है मेरे लिए चाय, कुल्हड़ चाय, और इनके लिए लस्सी। ये लेंगे लस्सी। मैंने तो चाय ही मंगाई है अपने लिए। लंच तो हम कर चुके हैं। अब ये सोच रही यहाँ से कुछ ले लूँ ट्रेन में ताकि कुछ मुंह चला सकूँ अपना खाने पीने में, तभी दिल लगेगा, नहीं तो अकेले सफ़र निकालना बहुत मुश्किल होता है। तो यहाँ से सोच रही हूँ क्या लूँ, वही सब चीज़ें देख रही हूँ कि क्या लूँ। मेरे को अच्छे लगते हैं कुरकुरे, चलो कोई 1-2 पैकेट्स उठा लेते हैं यहाँ से भी। तो ले लिया मैंने स्नैकिंग के लिए चटर पटर यही खाएंगे और ट्रैवल करेंगे। चलिए। और हाँ सच मैंने बताया नहीं कि मैंने मेहंदी भी लगाई थी। अच्छी लग रही है? कमेंट सेक्शन में बताइएगा कितनी डार्क लगी है ना। ले लिया खान पीन का समान, हुण ट्रेन च बह के लगी रहूगी, कुरकुरे चिप्स खाती रहूगी। मुझे सफर में अकेले में और क्या करूँगी, मुझे दिल तो करेगा ना खाने का कुछ ना कुछ। मैं हाँ खाऊंगी। हाँ, और की खाना है? तो ये खाने के लिए होता है। डाल देती हूँ ना इसको बैग में। बैग च पा दे। खुला है देखो। आता बैग च समान, हुण ट्रेन च बह के खांदी रहोगे, पूरे सफ़र दे विच लगी रहोगे, टाइम पास। पार्किंग हो गई है डन। रेट्स देखिए इनके पहले क्या क्या चार्जेस लगाते हैं ये। चलिए देखते हैं। तो पहुंच चुके हैं हम स्टेशन में, चलते हैं अंदर, देखते हैं शायद डिले है हमारी ट्रेन। चलो अंदर जाके चेक करते हैं फिर। ओके। हस्बैंड जा रहे हैं मेरा लगेज लेके वाइफ का भार उठा के जा रहे हैं ये देखिए। चलो चलो चलते चलो चलते चलो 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 जल्दी चलो।
ट्रेन रवाना होगी। For kind attention of passengers, train number 04504 from Ludhiana Junction. स्टेशन में बैठ गए हैं, अब कर रहे हैं वेट ट्रेन का। डिले चल रही है, 1-1.5 घंटे का डिले चल रहा है फ़िलहाल। देखते हैं कितने बजे आती है। टाइम वेस्ट है, जितनी लेट आएगी ट्रेन उतना ही आगे मैं लेट पहुंचूंगी। चलो देखते हैं कब तक आती है ट्रेन और आपको बताते हैं, फिर इन्फॉर्म करते हैं आपको। तो वेट करते करते बहुत ही हो गई है थकान। 1.5 घंटा ट्रेन हमारी लेट हो गई है। बस मेरे ख्याल से 20-25 मिनट्स में आने ही वाली है। रेस्टलेस हो गई हूँ बहुत ज़्यादा, बहुत थकान हो रही है यहाँ बैठ के। यह है कि चलो मौसम थोड़ा अच्छा है इसलिए टाइम निकल पा रहा है, नहीं तो गर्मी होती तो और बुरा हाल हो जाता। चलो वेट तो करना ही पड़ेगा, जाना तो है। बदल दिए हैं हमने अब नाराज़ होने के तरीके, रूठ भी जाएं अब हम तो ज़रा सा मुस्कुरा देते हैं। तो आ गई है हमारी ट्रेन ऑलमोस्ट 2.5 घंटे के बाद। इतना वेट करवाया है इस गाड़ी ने, हे भगवान। ट्रेन तो मेरी 4:15 की थी, लेकिन अब तो 8 भी बजने वाले हैं, लेकिन अभी तक ये ट्रेन चली ही नहीं है लुधियाना स्टेशन से। आप सोच सकते हैं कि मुझे कितना टाइम लगेगा अभी पहुंचने में। ऑलमोस्ट 4-4.5 घंटे का रास्ता तो है ही है, 5 घंटे का लुधियाने से बाय ट्रेन। तो मुझे नहीं लगता मैं कब तक पहुंचूंगी। जो 4:15 पे ट्रेन आनी थी वो पहुंची है यहाँ पे लुधियाने में 6:45 पे। तो अब 8 बज गए हैं, लेकिन ये ट्रेन अभी तक यहाँ से चली ही नहीं है। आई थिंक ये वर्स्ट एक्सपीरियंस हो गया है मेरे लिए। तो इतना वेट अब तो हद हो चुकी है सीरियसली। सब यहाँ पे 8 बजे बहुत आराम से सो रहे हैं, लेकिन मुझे तो यहाँ पे नींद ही नहीं आ रही है सर। मुझे नहीं पता क्या होगा। अरे गाड़ी रोकेगा तब तो उतरूंगी। मम्मी छोला निकाला ना बीच में कहीं करने लगा। तो गाइस बज चुका था फायर अलार्म। कोई शायद स्मोकिंग कर रहा था ट्रेन में, इस वजह से फायर अलार्म जो है वो बज गया था ट्रेन में, जिसकी वजह से थोड़ी सी परेशानी हमें झेलनी पड़ी। बुगी थोड़ी खाली करनी पड़ी। उन्होंने पैसेंजर्स को बाहर निकाल दिया, पुलिस वाले आए, बहुत हल्ला हुआ बुगी में। तो चलिए गाइस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। तो जाती हूँ मैं, अब पहुँचते हैं घर, फिर करेंगे ब्लॉग की शुरुआत कल। तो चलिए अब सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ ठीक है। अब तो पता चल गया है, अलार्म हो चुका है फ़िलहाल बंद। ट्रेन हमारी चल चुकी है। अब तो मैं बहुत लेट नाइट पहुंचूंगी। तो व्लॉग को हम यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं कल के व्लॉग में। आप सब स्वस्थ रहिए, एकदम मस्त रहिए। तो टाटा बाय बाय।